Yes, students. Let's begin. So yesterday we have discussed about automation of accounting process. That means uses of computer for accounting. Means आपने transactions जब करनी है तो सीधा computer में feed होगी, journal computer की screen पे automatically बन के आएगा, ledger की posting के लिए आप सिर्फ command दोगे तो ledger automatically prepare हो जाएंगे. After the preparation of ledger, you can have the assess of trial balance too. After trial balance, you just want to give the command to the computer. आपका software इस ढंग से develop है कि gross profit और gross loss automatically आपके पास आ जाएगा. Then you can have the assess of net profit in your balance sheet. So this whole process, when you use the computer in your accounting process, we call it either computerized accounting or automation of accounting process. Then what we did, computerized accounting versus manual accounting. उसके सात आठ डिफरेंस करेंगे, मैक्सिमम चार या पांच नंबर की फेरी आ रही है तो उसमें से आठ में से कोई चार या पांच आप पांच मैक्सिमम लर्न कर लेना, ठीक है. पांच नंबर से ज्यादा का कोई क्वेश्चन नहीं बनता, बिकॉज वी हैव टू सेट द पेपर फॉर 40 मार्क्स एंड आई एम फॉलोइंग स्ट्रिक्टली द क्राइटेरिया व्हिच द बोर्ड हैज पुट फॉर योर 12th क्लास. तो 12th क्लास के पैटर्न पे ही हम 11th का पेपर सेट कर रहे हैं. ऑल आर थ्री सब्जेक्ट्स, इको, बिजनेस एंड अकाउंटेंसी. डन. कंप्यूटराइज्ड अकाउंटिंग versus manual accounting, and also we have discussed yesterday. Then we were having accounting softwares, set of programs or instructions being given to the computer to perform a specific task, that is named as computer software or accounting process. को handle करने के लिए जब भी softwares लिए जाते हैं, खरीदे जाते हैं या बनवाए जाते हैं, उन softwares को हम accounting softwares कहते हैं. In our syllabus, we have three accounting softwares, ready-made or ready-to-use. इसे ready-made भी कह सकते हैं और ready-to-use भी कह सकते हैं. Accounting software, ready-to-use, two is here. Then, बने बनाए softwares में अगर आप कुछ alterations करवा लो, कुछ additions या deletions करवा लो अपनी requirement के अकॉर्डिंग, तो वो customized बन जाते हैं. And last but not the least, which we are going to fix today, that is tailor-made software. ये आप खुद का खुद बनवाओगे. जैसे मैंने एग्जांपल दी थी, you are buying your own fabric and you are getting your breast width from tailor. You are giving your exact measurement and definitely that dress is going to suit you a lot because आपकी measurement आपके desire के according वो बनेगी. So same features we are going to introduce in our tailor-made software. Done. It is going to be very costly affair, undoubtedly. But if you can afford to have such type of software, you should always go with that because यहाँ पे secrecy का level 101% है. आपका data का backup भी रहता है, secondary backup भी रहता है. Means जो पहले जो softwares की limitations थी, सारी limitations को remove कर दिया जा रहा है tailor-made software. And again, I'm repeating the same sentence. तीनों सॉफ्टवेयर के मैरिट्स और डीमेरिट्स हैं. जो मैरिट्स और डीमेरिट्स रेडीमेड के हैं वही कस्टमाइज के हैं, आपको रिपीट ही करने हैं. और अगर पेपर में फीचर्स आ जाता है तो अपने मैरिट्स और डीमेरिट्स दोनों को मर्ज करके लिखना है, ठीक है. तो डोंट गेट कंफ्यूज कि फीचर्स तो नोट्स में थे ही नहीं, हम फीचर्स कहाँ से लिखे. जो यूजर को चाहिए वैसा सॉफ्टवेयर जब बनवाया जाता है, आप कंप्यूटर सॉफ्टवेयर इंजीनियर के साथ बैठते हो, यू अरेंज सर्टेन सिटिंग्स विद हिम और हर, ही और शी प्रिपेयर द सॉफ्टवेयर एज पर योर रिक्वायरमेंट्स, एज पर योर डिमांड्स. These softwares are user specific and are not available off the shelf in the market. ये मार्केट में आपको बने बनाए नहीं मिलते, आप खुद बनवाते हो. But are developed to meet the requirement of the user on the basis of discussion between the engineer and businessman. ठीक है, businessman जिसने ये install करवाना है और engineer भी software engineer के साथ जो आपकी discussion होती है उसी discussion के base पे ये software बनके तैयार होता है. Now let me tell you the advantages. You tell first the advantages. कुछ भी ज्यादा नहीं होगा, कुछ भी कम नहीं होगा. ठीक है, जब मैं रेडीमेड सॉफ्टवेयर लेती थी तो बहुत कुछ ज्यादा रहता.
या कुछ भी फिल्म से सॉफ्टवेयर से पूरी नहीं होती, ठीक है। लेकिन यहाँ पे जो आपको चाहिए था एग्जैक्टली आपने वैसा ही बनवाया है। एग्जाम्पल ये भी हो सकती है कि बिल्डर का बना हुआ घर है और एक कुछ प्लॉट के लिए घर बनाना आपकी रिक्वायरमेंट के अकॉर्डिंग, ठीक है। सो दैट इज व्हाट टेलर है, जब आप अपनी रिक्वायरमेंट के अकॉर्डिंग किसी भी चीज को कंस्ट्रक्ट कराते हो दैट बिकम्स योर टेलर। चलिए, इट बीइंग यूजर्स ऑफ एक्टिव 10 इयर्स ऑफ अकाउंटिंग रिपोर्ट्स एंड एमआईएस, ये टर्म वैसे हमारे सिलेबस में थ्री है, सिस्टम मैनेजमेंट इंफॉर्मेशन सिस्टम एमआईएस कहता, क्योंकि ये यूजर स्पेसिफिक है, जो भी इसमें डाटा होगा, जो भी मैनेजमेंट को मैनेजमेंट इंफॉर्मेशन सिस्टम का मतलब होता है कंपनी के पॉइंट ऑफ व्यू से। सोल प्रोप्राइटर में तो वही मैनेजर है, वही ओनर है, तो वहां पे मैनेजमेंट इंफॉर्मेशन ज्यादा वर्क नहीं करती। दिस टर्म बेसिकली इज वर्किंग फॉर लार्ज स्केल कंपनीज नियर बाय द मैनेजमेंट रिक्वायर्स सर्टेन इंफॉर्मेशन। तो इस सॉफ्टवेयर के अकॉर्डिंग हमने रिपोर्ट्स बनाने के फॉर्मेट डिजाइन किए होते हैं, मैनेजमेंट को जो इन्फॉर्मेशन भेजनी है कैसे भेजनी है, कौन से फॉर्मेट में भेजनी है, दैट आल्सो वी डिस्कस इन बाय मैन्युफैक्चरिंग और कंस्ट्रक्टिंग सच टाइप ऑफ सॉफ्टवेयर। तो इसमें आपको इन्फॉर्मेशन सेंड करने में कोई भी प्रॉब्लम नहीं आती, आपने अपनी रिक्वायरमेंट के अकॉर्डिंग इसे बनवाया हमेशा। अगर कोई प्रॉब्लम आती है तो उस प्रॉब्लम को हैंडल वो करता है। इज इट एन एडवांटेज, इज इट एन एडवांटेज, आप सैलरी भी तो पे करो, ये बाद में जाके डिसएडवांटेज भी बनेगा बिकॉज इट इज गोइंग टू बी अ कॉस्टली अफेयर। Had you been installing ready-made software, तो आपको अलग से कोई सॉफ्टवेयर इंजीनियर थोड़ा अपॉइंट करना है, उनको अपनी टीम के बंदे भेज देंगे। लेकिन यहाँ पे एडवांटेज क्या है, वहाँ पे एक दो दिन आपको वेट करनी पड़ सकती है कि उनका बंदा आएगा तो आपका सिस्टम सारा क्या होगा सेटल, यहाँ पे इमीडिएटली है क्योंकि वो आपके कैंपस में अवेलेबल है, ठीक है। तो मैक्सिमम हाफ एन आवर और 15 मिनट्स के लिए सिस्टम कहीं बंद हो सकते हैं, अदरवाइज ही इज एन एक्सपर्ट इन दैट फील्ड एंड ही नोज हाउ टू हैंडल द थिंग्स। तो यहाँ पे इमीडिएटली मेंटेनेंस एडवांटेज है, अदरवाइज ये कॉन्ट्राडिक्टरी पॉइंट है कि एक अलग से बंदे को हायर करना और उसे उसके लिए एक अच्छा खासा पैकेज पे करना। मैं बार बार कहती हूँ ये सॉफ्टवेयर वही कंपनी से इंस्टॉल करेंगी या बनवाएंगी who can afford और which can afford, ठीक है। When paid users use the software and therefore they can maximize software utilization, पहले तो सॉफ्टवेयर आपने अपनी मर्जी का बनवाया और जब ये बन के तैयार हो गया तो जिसके थ्रू आपने बनवाया आप उसे बोलते हैं हमारे एम्प्लॉइज को ट्रेनिंग भी दो। इट मीन्स के अनाड़ी बंदों को आप ये सॉफ्टवेयर यूज करने को नहीं देते हो, दे आर वेल ट्रेन्ड। जब कोई वेल ट्रेन्ड बंदा किसी चीज को हैंडल करता है और उसके कंपैरिजन में एक इनएक्सपीरियंस बंदा उसी चीज को हैंडल करता है, किसकी एफिशिएंसी ज्यादा होगी? वेल ट्रेन्ड, ठीक है। तो उससे उसकी एफिशिएंसी ज्यादा होती है, वो उस सॉफ्टवेयर का मैक्सिमम यूटिलाइजेशन करता है क्योंकि उसे यूज करना सिखाया गया, ठीक। लेकिन ये आगे जाके क्या बनना है, डिसएडवांटेज भी बनना है, बिकॉज इन ऑर्डर टू हैंडल सच टाइप ऑफ सॉफ्टवेयर यू नीड ट्रेन्ड पर्सन्स। आपको उनकी ट्रेनिंग पे टाइम भी खर्चा करना पड़ेगा, पैसा का भी खर्चा करना पड़ेगा, सो इट इज अगेन गोइंग टू बी अ कॉस्टली अफेयर, ठीक है। चलो जी, डिसएडवांटेजेस पे आते हैं। द डेवलपमेंट कॉस्ट ऑफ दिस सॉफ्टवेयर इज मच हायर देन द कॉस्ट ऑफ एनी अदर कस्टमाइज्ड सॉफ्टवेयर, यू एग्री? यस। इसको बनवाना तो किस को बराबर वही लगाई है, तो रेडीमेड की आमतौर पे खुद बनाई हुई चीज से सस्ती ही होगी, इट इज गोइंग टू बी द सेम, ठीक है। इट इज एक्सपेंसिव, इट इज कॉस्टली। इन केस ऑफ कंपनी पर्सन लीव्स द जॉब, कंपनी पर्सन मींस आप इंजीनियर है तो जिसको आपने सिखाया है वो छुट्टी में चला जाता है या कभी आपकी जॉब छोड़ के जाने के बारे में सोचता है तो यू आर टोटली डिपेंडेंट ऑन दैट पर्सन। हाउ द अदर पर्सन इज गोइंग टू हैंडल द जॉब, ठीक है। जब उसमें कोई खराबी आ जाएगी तो इसी कारण ये भी ड्रॉबैक बन जाता है। अच्छी कंपनी क्या करती है, उस मेन पर्सन के साथ एक असिस्टेंट या दो असिस्टेंट अपॉइंट करते हैं, ठीक है। कल को अगर ये बंदा छुट्टी में चला जाता है, छोड़ के चला जाता है, तो क्या गया फिर टीम क्या सही थी? So such type of provision if you are having your concern in your company that this problem can be removed. Then, the management maintenance costs are higher than in case of ready-made or customized software. Customized or ready-made software से comparison में इसकी development cost और maintenance cost उसके पहले क्या दिया बोर्ड आर आर, ठीक है। आप एक secrecy का भी add कर सकते हैं मैंने। High level of secrecy and secondary backups can be created in such type of software. So with this, our syllabus is over.